दोस्तों ये हमारा NRC सोयाबीन 142 लगा हुआ है, जिसमें दाना भी पूरी तरह से भरा चुका है और इसमें फलियां भी देख सकते हैं आप। पूरी तरीके से भरा चुकी हैं फलियां भी, और लग रहा है 15 से 20 दिन और लेगी ये वैरायटी, जिसके बाद इसकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी।